ਕੀਤਾ ਚੋਜੀ ਪ੍ਰੀਤਮ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ੁੱਧ ਪਾਠ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਾਵੇ ਇੱਕ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁੱਧ ਪਾਠ ਤੀਸਰੀ ਵਾਰੀ ਬਚਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਭਾਵੇਂ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਨਿਤਨੇਮੀ ਸਨ ਪੰਜ ਪੰਜ ਗ੍ਰੰਥ ਜਵਾਨੀ ਯਾਦ ਸੀ ਪੁਰਾਤਨ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਵਾਧੇ ਸਨ ਆਮ ਕਹਾਵਤ ਸੀ ਕਿ ਪੈਸਾ ਗੰਠ ਤੇ ਬਾਣੀ ਕੰਠ ਬਾਣੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਜਵਾਨੀ ਕੰਠ ਹੈ ਪੈਸਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਪੱਲੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪਾਸ ਉਧਾਰਾ ਲੈਣਾ ਖਬਰੇ ਮਿਲੇ ਕਿ ਨਾ ਮਿਲੇ ਜਿਹਨੇ ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਪੋਥੀ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨਿਤਨੇਮ ਤੋਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਅੱਜ ਪੁਸ਼ਕਰ ਵਾਜ ਇਹ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੋਥੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਅਸੀਂ ਕੀਰਤਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਪੋਥੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਅਸੀਂ ਪਾਠ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੋ ਇਉਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਸਾਡੇ ਪੰਜ ਬਾਣੀਆਂ ਰਹਿ ਰਾਸ ਕੀਰਤਨ ਸੋਹਣਾ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਅਤਿਅੰਤੀ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਇੰਨੀਆਂ ਬਾਣੀਆਂ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਤੇ ਆਸਾ ਰਿਵਾਰ ਸਮੇਰ ਛੱਕਿਆਂ ਦੇ ਇੰਨੀ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਜਵਾਨੀ ਕੰਠ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਨਾ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਚਾਹੀਏ ਤੁਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਬੈਠਿਆਂ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਹਨੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਹਰ ਮੌਕੇ ਤੇ ਬਾਣੀ ਕੰਠ ਕਰਨ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਅੱਜ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚੋਂ ਘੱਟ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਘਾਟੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪੁਰਾਤਨ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਇੰਨੀਆਂ ਪੋਥੀਆਂ ਹਨ ਤੇ ਇੰਨੇ ਗੁਟਕੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਹੁੰਦੇ ਸਭ ਜਵਾਨੀ ਕੰਠ ਕਰਦੇ ਸਨ ਸੋ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੁਕਮ ਤੀਸਰੀ ਵਾਰੀ ਹੋਣ ਤੋਂ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲੇ ਨੇ ਸੋ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਬੱਚੇ ਨਿਸਫਲ ਨਾ ਜਾਵੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਦੋਂ ਪਾਠ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸੁਣ ਲੱਗੇ ਹਨ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹੋ ਆਪਣੇ ਨਾਲੋਂ ਉੱਚੀ ਥਾਂ ਤੇ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲੇ ਨੂੰ ਬਿਠਾਇਆ ਔਰ ਜਦੋਂ ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਕਿਹਾ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਤਾਂ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸੀਸ ਚੁਕਾ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਸੀਸ ਚੁਕਾਇਆ ਹੈ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਅਦਬ ਆਪਣੇ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹੁੰਦਿਆਂ ਸੁਣਿਆ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਇੰਨਾ ਅਦਬ ਕਰਦੇ ਹਨ ਸੋ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲੇ ਨੂੰ ਉੱਚੀ ਥਾਂ ਤੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਉਸਦੇ ਪਾਸ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਸੁਣਿਆ ਇਹਦੇ ਬੱਚੇ ਦੇਈਏ ਕੀ ਸਿਰੋਂ ਪਾਓ ਕੀ ਦੇਈਏ ਇਹਦੀ ਉਮਰ ਲੰਬੀ ਕਰ ਦੇਈਏ ਚਾਰ ਯੁੱਗ ਲੰਬੀ ਉਮਰ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲਾ ਤਾਂ ਮਰ ਜਾਵੇਗਾ ਇਹਨੂੰ ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰਾਮਾਤਾਂ ਦੇ ਦੇਈਏ ਫਿਰ ਵੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ ਸਵਰਗ ਦਾ ਰਾਜ ਵੀ ਛੁੱਟਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਬ੍ਰਹਮ ਲੋਕ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅੰਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਜਾਣਾ ਵੈਕੁੰਠ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੀ ਭੇਜਣਾ ਕੀ ਦੇਈਏ ਤਿੰਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਚ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲੱਭ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁੱਧ ਪਾਠ ਕਰਨ ਤੋਂ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲੇ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਸਕੇ ਗਰੀਬ ਰਿਵਾਜ ਨੇ ਵਿਚਾਰਿਆ ਕਿ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਹੈ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਦੇ ਪਰ ਜਦੋਂ ਕੇਵਲ ਇੱਕ ਪੌੜੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪਣਾ ਗੋਡਾ ਚੱਕਣ ਲੱਗੇ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲੇ ਨੂੰ ਸੰਕਲਪ ਹੋਰਿਆ ਕਿ ਪੰਜ ਘੋੜੇ ਸਵਾ ਸਵਾ ਲੱਖ ਦੀ ਕੀਮਤ ਤੇ ਆਏ ਇੱਕ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਤਿੰਨ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਪੰਜਵਾਂ ਤਬੇਲੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਚੜ ਕੇ ਤੁਰਕਾਂ ਦਾ ਰਾਸ ਬੜਾ ਕਰਿਆ ਕਰਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਮੁਸਕੁੜਾ ਕੇ ਗੋਡਾ ਥੱਲੇ ਟਿਕਾਇਆ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋਇਆ ਸੰਪੂਰਨ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਬੜੇ ਵਰ ਬਖਸ਼ੇ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲਿਆ ਘੋੜੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਚੰਗਾ ਲਿਆਓ ਭਾਈ ਸਵਾ ਲੱਖ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦਾ ਘੋੜਾ ਇਕੱਲਾ ਘੋੜਾ ਨੀ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਸਵਾ ਲੱਖ ਦੀ ਸੁਨਹਿਰੀ ਕਾਠੀ ਪਾ ਕੇ ਲਿਆਓ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਧਨ ਦੀ ਖੁਰਜੀ ਭਰ ਕੇ ਲਿਆਓ ਮੋਹਰਾਂ ਸੋਨੇ ਦੀਆਂ ਭਰੀਆਂ ਹੋਣ ਤੇ ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਖਾਸ ਚੋਗਾ ਲਿਆਓ ਅਸੀਂ ਸਿਰੋਂ ਪਾਓ ਵੀ ਨਾਲ ਬਖਸ਼ਣਾ ਲੈ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲਿਆ ਤੇਰੀ ਇੱਛਾ ਹੈ ਘੋੜਾ ਤੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਇੱਛਾ ਆ ਨਾਲ ਲੈ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਸੁਨਹਿਰੀ ਕਾਠੀ ਧਨ ਦੀ ਖੁਰਜੀ ਤੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਸਿਰੋਂ ਪਾਓ ਦੇਈਏ ਸਿਰੋਂ ਪਾਓ ਮਿਲ ਲੱਗਾ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਪਹਿਰ ਸਿਰ ਪਾਓ ਸੇਵਕ ਜਨ ਮੇਲੇ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਗਟ ਪਹਾਰੇ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲਿਆ ਇੱਕ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁੱਧ ਪਾਠ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਕੇ ਪ੍ਰਸੰਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਜਮਦੂਤਾਂ ਦੇ ਵਸ ਅੰਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਾਵੇਗਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬਸ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲਿਆ ਤੇਰੀਆਂ 21 ਕੁੜਾਂ ਸੱਚਖੰਡ ਨੂੰ ਜਾਣਗੀਆਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾ ਜਿਸ ਕੁਲ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਤੇਰੀ ਸਾਰੀ ਕੁਲ ਸੱਚਖੰਡ ਨੂੰ ਭੇਜੀ ਤੂੰ ਇੱਕ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁੱਧ ਪਾਠ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਾਇਆ ਕਿਤੇ ਮਾਮੂਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਬਚਨ ਕਹਿ ਕੇ ਆਪਣੀ ਛਾਤੀ ਨਾਲ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲ ਨੂੰ ਲਾ ਕਰਕੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਇੰਨਾ ਅਦਬ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਹੈ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਸਤਵੇਂ ਸਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਪ ਰਾਜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਸੰਗਤ ਪਿਛਾਉਰ ਦੀ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਨੂੰ ਆਈ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਏ ਨੇ ਦੁਪਹਿਰਾ ਸੀ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪਣੇ ਸੁਖਾਸਨ ਤੇ ਨਿਵਾਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਬਰਾਜੀਆਂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਉੱਚੀ ਨਾ ਪੜ੍ਹੋ ਸੋ ਦੂਸਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵੀ ਸੁਣਦੇ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰ ਜਾਗਤਾ ਹੈ ਦਿਓ ਪੜ੍ਹੀ ਚਲੋ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਗੇ ਨੇੜੇ ਦਾ ਪੰਕਤੀਆਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ ਬਾਣੀ ਦੀਆਂ ਉੱਚੀ ਧੁੰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਹੜਬੜਾ ਕੇ ਉੱਠੇ ਔਰ ਛੇਤੀ ਨਾਲ ਉੱਠਣ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਗੋਡੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਚੋਟ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪੜ੍ਹੇ ਦੀ ਲੱਗੀ ਸੰਗਤਾਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਈ ਆ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਹਾਡੀ ਉਚਾਰੀ ਹੋਈ ਬਾਣੀ ਤੇ ਫਿਰ ਇੰਨੀ ਜਲਦੀ ਉੱਠੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਭਾਈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਤੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਅਦਬ ਜੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ ਔਰ ਬਚਨ ਕੀਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਜਿਨ ਭੈ ਨਾ ਧਾਰਾ ਜਾਣੋ ਸੋ ਨਾ ਸਿੱਖ ਹਮਾਰਾ ਇੰਨਾ ਅਦਬ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਆਪ ਰੱਖਿਆ ਸੋ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਨਾ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਸੋ ਕਈ ਮਨਮੁਖਾ ਸਾਧਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੁਣਨ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੈ
ਉਹ ਆਪ ਤਾਂ ਪੰਘੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀ ਲੋਕ ਰਾਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੇ। ਵਿਚਾਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੈ। ਸੰਥਾ ਕਰਾਉਣ ਲੱਗਿਆਂ ਕਈ ਲੋਕ ਆਪ ਪੰਘੇ ਤੇ ਬਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਸੰਥਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਪੋਥੀ ਲੈ ਕੇ ਥੱਲੇ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਵੱਡੀ ਹੈ, ਪੋਥੀ ਵੱਡੀ ਹੈ ਕਿ ਸੰਥਾ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੱਡਾ ਹੈ? ਸੰਥਾ ਕਰਾਉਣ ਲੱਗਿਆਂ ਅਦਬ ਰੱਖਣਾ ਪੂਰਾ। ਸੰਥਾ ਕਰਾਉਣ ਲੱਗਿਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸੰਥਾ ਉਹ ਸਰਾਣੇ ਵੱਲ ਬੈਠ ਕੇ ਪੋਥੀ ਪੜ੍ਹੇ ਤੇ ਸੰਥਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਹ ਪੈਂਦ ਵੱਲ ਬੈਠੇ। ਸੰਥਾ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਵੱਡੀ ਹੈ। ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਨਿਤਨੇਮ ਸੁਣਿਆ ਕਰਦੇ, ਜਦੋਂ ਨਿਤਨੇਮ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸੁਣਦੇ। ਆਪ 90 ਪੱਤਰੇ ਤਕਰੀਬਨ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਜਵਾਨੀ ਪਾਠ ਸੁਣਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਰੋਜ਼ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ 12 ਵਜੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਵੱਜ ਜਾਂਦੇ ਸਨ। ਪਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੰਗੇ ਨਾਲੋਂ ਉਹ ਸਿੰਘ ਦੇ ਬੈਠਣ ਵਾਲਾ ਮੇਸ 2 ਗਿੱਠਾਂ ਉੱਚਾ ਹੁੰਦਾ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਜੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਣਾ ਸ਼ੱਕ ਹੋਣਾ ਤਾਂ 3-3 ਵਾਰੀ ਮਿਲਣਾ ਉੱਠ ਉੱਠ ਕੇ। ਕਿਤੇ ਵੇਖਿਓ ਸਾਡੇ ਪੰਗੇ ਨਾਲੋਂ ਇਹ ਮੇਜ ਨੀਵਾਂ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਉੱਚਾ ਕਰਨਾ ਔਰ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਰਜਾਈ ਵਿਛਾਉਣੀ। ਆਪਣਾ ਆਸਣ ਭਾਵੇਂ ਬਿਨਾਂ ਹੀ ਰਜਾਈ ਤੋਂ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕੋਲਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਜਿਸ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬਾਣੀ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ ਉਹ ਆਸਣ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਹੋਵੇ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਸੰਥਾ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ, ਸੰਥਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਉੱਚੀ ਥਾਂ ਤੇ ਸੰਥਾ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਨੀਵੀਂ ਥਾਂ। ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਅਦਬ ਇਹ ਗੁਰੂ ਕੇ ਪਿਆਰਿਓ ਆਪਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ। 8ਵੇਂ ਸਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਅਦਬ ਆਪ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਰਖਵਾਇਆ। 9ਵੇਂ ਸਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਬਚਨ ਕੀਤੇ ਕਿ ਅਸੀਂ 10ਵੇਂ ਸਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਦੇਣੀ ਹੈ। 10ਵੇਂ ਸਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਮੱਥਾ ਹੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਟੇਕ ਕੇ 5 ਪ੍ਰਕਰਮਾਂ ਕਰਕੇ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ ਚਵਰ ਪਖਤ ਛਤਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਕਈ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਤਮਿਕ ਜੋਤ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਿਵੇਂ ਨੇ, 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਾਣੀ ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਬੜੇ ਅਦਮ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਸਤਿਗੁਰੂ 5ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬਾਣੀ ਹੈ, ਪਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਰੀ ਬਾਣੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਆਪਣੀ ਰਚਨਾ ਤੋਂ ਆਪ ਉਚਾਰੀ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਰਚਨਾ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਹਨ, ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਪਾਠ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਦੱਖਣੀ ਓਂਕਾਰ ਦਾ ਜਬਾਨੀ ਤੜਕੇ ਪੰਕਤੀ ਪੜੀ ਕਰਤੇ ਕੀ ਨਿਤ ਕਰਤਾ ਜਾਣਾ ਕਹਿ ਜਾਣੇ ਗੁਰਸੂਰਾ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਪੜ ਦਿੱਤਾ ਕੇ ਜਾਣੇ ਗੁਰਸੂਰਾ। ਕੇ ਤੇ ਕਹਿ ਦਾ ਫਰਕ ਬੜਾ ਭਾਰੀ ਹੈ। ਹਜੂਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਿੰਘਾ ਸੋਚ ਕੇ ਸਮਝ ਕੇ ਪੜ, ਗਲਤ ਪੜਦਾ ਹੈ। ਸਿੰਘ ਨੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ, ਦੁਬਾਰਾ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ। ਹਜੂਰ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਭਾਈ ਮਰਿਆਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦੇ 2 ਚਾਟਾਂ ਲਾ। ਚਪੇੜਾ ਲਾਈਆਂ ਜਾ ਕੇ ਸਿੱਖ ਬਾਣੀ ਤਾਂ ਪੜੀ ਗਿਆ ਪਰ ਭਰਿਆ ਪੀਤਾ, ਦੀਵਾਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੋ ਚਿੱਤ ਬੜਾ ਭਾਰੀ ਕਾਹਲਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸਿੰਘਾਂ ਕਿਵੇਂ ਘਬਰਾਇਆ ਜਿਹਾ ਬੈਠਾ ਹੈ? ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਣੀ ਨੇ ਤਾਂ ਜਮਦੂਤਾਂ ਨੇ ਕੁੱਟ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣਾ ਸੀ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕੁੱਟ ਪੈਣ ਲੱਗੇ। ਕਾਰਨ ਕੀ? ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇਉਂ ਮੈਂ ਤੜਕੇ ਪੜ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਿੰਘ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ ਤੇ ਸਿੰਘ ਤੁਹਾਡਾ ਹਜ਼ੂਰੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿਣਗੇ ਸਿੰਘਾ ਤੈਨੂੰ 2 ਚਪੇੜਾਂ ਵੱਜੀਆਂ, ਤੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਅੰਗ ਹੀ ਭੰਨ ਤੋੜ ਦਿੱਤੇ, ਸਾਡੇ ਅੰਗ ਦੁੱਖ ਰਹੇ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਮਰੋੜ ਦਿੱਤੇ ਭੰਨ ਤੋੜ ਦਿੱਤੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਦੋਂ? ਕਹਿੰਦੇ ਪੜ ਪੰਕਤੀ, ਪੰਕਤੀ ਪੜੀ ਸਿੰਘ ਨੇ, ਕਰਤੇ ਕੀ ਨਿਤ ਕਰਤਾ ਜਾਣੇ ਕੇ ਜਾਣੇ ਗੁਰਸੂਰਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿਣਗੇ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕਹਿ ਜਾਣੇ ਗੁਰਸੂਰਾ ਪਾਠ, ਇਹਨੂੰ ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਦਾ ਪਤਾ? ਕਹਿ ਨਾਮ ਹੈ ਜਾਣਦਾ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਜਾਣਦਾ ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਸੂਰਮੇ ਜਾਣਦੇ ਹਨ। ਕੇ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਕੀ ਜਾਣਦਾ, ਗੁਰੂ ਸੂਰਮਾ ਭਾਵ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ। ਜੇ ਗੁਰੂ ਸੂਰਮੇ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਤਾਂ ਜਾਣੇਗਾ ਕੌਣ? ਅਨਰਥ ਹੋ ਗਿਆ ਸਿੰਘਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਅੰਗ ਤਾਂ ਤੋੜੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਦਰਦ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਗੁਰਮੁਖ ਤੇਰੀਆਂ ਚਪੇੜਾਂ ਨਾਲ। ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਸਿੱਖ, ਬੜਾ ਅਦਬ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਭਾਈ ਬਾਬਾ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਉਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਿਆ, ਗੱਲ ਚ ਪੱਲਾ ਪਾ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਅਰਥ ਸੁਣਾਓ, ਪਹਿਲਾਂ ਪਤਾ ਤਾਂ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਸਾਨੂੰ ਅਰਥਾਂ ਦਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਕਹਿ ਦਾ ਇੰਨਾ ਫਰਕ ਹੈ ਦਿਨ ਰਾਤ ਦਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਸੀਂ ਜੰਗ ਯੁੱਧ ਕਰਕੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਰ ਕੇ ਜ਼ੁਲਮ ਰਾਤ ਦੀਆਂ ਜੜਾਂ ਪੱਟ ਕੇ ਵਿਹਲੇ ਹੋ ਕੇ ਸੁਣਾਵਾਂਗੇ। ਦੰਤਵੇ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਇਹ ਅਰਥ ਸੁਣਾਏ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਟਕਸਾਲ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਪ ਇਹ ਅਰਥ ਪੜਾਏ ਤੇ ਆਪ ਇਹ ਟਕਸਾਲ ਚਲਾਈ। ਉਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਹੁਣ ਵੇਲ ਹੈ, ਤੁਰਕ ਕੋਈ ਚੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਫਤਿਹ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਤੁਰਕ ਹਾਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਆਪ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਵੇਲ ਹੈ। 5 ਸਿੰਘ ਧੀਰਮਲ ਦੇ ਪਾਸ ਭੇਜੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਰੂਪ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲਾ ਲਿਆਉਣਗੇ। ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਵੇਰ ਗਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਚੀਜ਼ ਮੈਥੋਂ ਕਿਉਂ ਖੋਹਦੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਆਪ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਉਹੀ ਸਰੂਪ ਨੇ ਤੇ ਆਪ ਰੱਜ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ? ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਾਸ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੰਠੋਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ 9 ਮਹੀਨੇ 9 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਓਮਕਾਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 18-10-20 ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਆਪ ਬਾਣੀ ਉਚਾਰੀ ਤੇ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਲਿਖਾਰੀ ਲਾਇਆ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬਾਣੀ ਉਚਾਰਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਇਹ ਕਥਾ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। 48 ਸਿੰਘ ਅਰਥਾਂ ਨਾਲ ਪੜੇ, 46 ਵਿਦੇਹ ਮੁਕਤ ਹੋਏ। ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਤੇ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਸਦਨ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਨਾ ਪਵੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿਣਗੇ ਭਾਈ ਦੀਪ ਸਿੰਘ
भावे तेरा सिर तली वाला सिर धड़न वाला हो फिर भी तेरे आनंद च फर्क नहीं पैन देंगे। ते वारसी ताम बाबा दीप सिंह ने अपने तली ते सिर रख करके खंडा खड़काया। भाई मनी सिंह ने बेनती कम तो किया, हजूर ने सिंगा तेरे इस आनंद ता भी नहीं फर्क पैन देंगे भावे तेरा अंग अंग क्यों ना कटिया जाए। ते वारसी भाई मनी सिंह अंग अंग कट्टण तो भी फर्क नहीं किसी प्रकार का पिया। सो ग्रीब हुक्म किया चो जी प्रीतम छेवें पातशाह जी ने कोई एक गुरु का सिख होवे जिहड़ा गुरु की बाणी का जपजी साहब का एक शुद्ध पाठ सानू सुनावे। एक जपजी साहब का शुद्ध पाठ तीसरी बारी बचन करन तो भावे सारे सिख नितनेमी सन, पांच पांच ग्रंथी जवानी याद सी, पुरातन गुरु के सिखां च बड़े वाधे सन। आम कहावत सी कि पैसा गंठ ते बाणी कंठ, बाणी ओ जिहड़ी जवानी कंठ है, पैसा ओ जिहड़ा पले है जिहड़ा किसे दे पास उधारा लैणा खबरे मिले कि ना मिले। जिन्हें हनेरा हो जाए तो पोथी पास नहीं तो नितनेम तो रह गया गुरु का सिख। अज कुछ रवाज पै रहा है कि पोथी तो बिना असी कीर्तन नहीं कर सकते, पोथी तो बिना असी पाठ नहीं कर सकते। सो यो नहीं चाहिए, घट तो घट साढ़े पांच बाणियां रह रास कीर्तन सोना घट तो घट अत्यंत घट तो घट इन बाणियां तो जरूर आसा रिवार समेत शक्या दे इनी तो जरूर जवानी कंठ होनी चाहिए है ना। जदों मर्जी चाहिए तुरे जाते हैं पढ़ लीए, बैठे पढ़ लीए, नेरे सवेरे पढ़ लीए, हर मौके से बाणी कंठ करने का सुभा अज संगत घट रहा है। यह साढ़े वास्ते घाटे वाली गल है। पुरातन गुरु के सिखा के पास एन पोथियां एने गुटके नहीं सन होंगे, सब जबानी कंठ करते सन। सो सचे पातशाह महाराज साहब का हुक्म तीसरी बारी होने तो भाई गोपाले ने सो सोचा कि हजूर का बच्चे निष्फल न जाए, हाथ जोड़ के खड़ा होया। हजूर सचे पातशाह जदों पाठ जपजी साहब का सुन लगे ने इतिहास पढ़ो अपने नालों उची थां ते भाई गोपाले नूं बिठाया और जदों रसना तो कहा एक ओंकार सतनाम तो छेवें पातशाह ने अपना शीश चुका दिता। और गुरु नानक साहब की बाणी में शीश चुकाया है। गुरु की बाणी का अदब अपने गुरता गद्दी के मालक हुंदे आ सुंदे आ छेवें पातशाह जी गुरु की बाणी का इन्ना अदब करते हैं। सो भाई गोपाले उची थान से बिठा के उसके पास जपजी साहब का पाठ सुनिया। ये बच्चे देईए की सिरों पाओ की देईए, एरी उम्र लंबी कर देईए चार युग लंबी उम्र, फिर भी यह भाई गोपाला तो मर जाएगा, इनू रिधियां सिद्धियां करामात देईए फिर भी गल नहीं बननी। स्वर्ग का राज भी छुट्टा जाए, ब्रह्म लोक भी अंत नहीं रहा जाना, वैकुंठ भी की भेजना की देईए। तिना लोगों च कोई चीज लभ नहीं रही जिहड़ा एक जपजी साहब का शुद्ध पाठ कर तो भाई गोपाले नूं अज दित्ती जा सके। गरीब रवाज ने विचारिया कि गुरता गद्दी सब तो वड्डी है, गुरता गद्दी इन्हां नूं बख्श दे, पर जदों केवल एक पौड़ी रह गई हजूर अपना गोडा चक्कण लगे। भाई गोपाले नूं संकल्प होरिया कि पंज घोड़े सवा सवा लख की कीमत से आए, एक हजूर ने रखिया, तीन सिखां नूं दित्ते, पंजवां तबेले विच मैनूं देण, मैं उहदे उपर चढ़ के पुरकां दा रास बड़ा करिया करां। हजूर मुस्कुरा के गोडा थले टकाया, जपजी साहब होया संपूर्ण, हजूर ने बड़े वर बख्शे। भाई गोपालिया घोड़े की लोड़ है, चंगा लियाओ भाई सवा लख की कीमत का घोड़ा, अकला घोड़ा नहीं उपर सवा लख की सुनहरी काठी पा के लियाओ, फिर उपर धन की खुरजी भर के लियाओ, मोहर सोने दरिया हो, एक साडा खास चूड़ा लियाओ, असी सिरों पाओ भी नाल बख्शना। लै भाई गोपालिया तेरी इच्छा है घोड़ा, नाल साडी इच्छा आ नाल लै, ए उपर सुनहरी काठी धन की खुरजी आ तेन सिरों पाओ देगी। सिरों पाओ मिल लगा खालसा जी, पहर सिर पाओ सेवक जन मेले, नानक प्रगट पहारे। भाई गोपालिया एक जपजी साहब का शुद्ध पाठ सानू सुना के प्रसन्न किया, गुरु के सिखा जमदूतां दे वास अंत नूं नहीं पावेगा। इत्थे ही बस नहीं, हजूर ने कहा भाई गोपालिया तेरियां इक्की कुलां सखां नूं जाणगियां। इत्थे भी नहीं, कहिंदे गुरसिखा जिस कुल विच पैदा होया उह तेरी सारी कुल सखां नूं भेजी। तूं एक जपजी साहब का शुद्ध पाठ सानू सुनाया कि मामूली गल है, यह बचन कह के अपनी छाती नाल भाई गोपाल नूं ला करके बख्शिश कर दित्ती है। इन्ना अदब धन गुरु छेवें पातशाह महाराज साहब जी ने। बाणी गुरु, गुरु है बाणी, विच बाणी अमृत सारे। सतवें सरूप दे विच हजूर सचे पातशाह जी आप राजे होए ने, संगत पिछौर की दर्शनां नूं आई, शब्द पढ़दे आए ने, दुपहरा सी, हजूर अपने सुखासन ते निवास कर रहे ने। संगतां ने विचार कीती हजूर बराजे ने बाणी की ना पढ़ो, सर दूसरे कहने लगे कदे सतगुरु जी भी सुनदे है, सतगुरु जागता है दियो पढ़ी चलो खुश होंगे, नेड़े जाए पंक्तियां पढ़ रहे बाणी दी उच्ची धुन दे नाल। हजूर हड़बड़ा के उठे और छेती नाल उठन लग्या तो आप जी के गोडे के उपर चोट आप जी के पढ़िए भी लगी। संगत हैरान हुई, हजूर तुहाडी उचारी हुई बाणी ते फिर इन्नी जल्दी उठे? कहने लगे भाई सतगुरु जी की बाणी तुरकी बाणी, अकाल पुरख की बाणी का अदब
जे असी नहीं करांगे तो होर कौन करेगा। और बचन कीते गुरबाणी जिन भय न तारा जानो सो न सिख हमारा। इना अदब शब्द हर राय साहब सच्चे पातशाह जी ने आप रखिया। तो खालसा जी गुरु की बाणी का अदब करना बड़ा जरूरी है। तो कई मनमुखा साधा ने बारे सुन में चाहिए है वो आप तो पढ़ने से बैठे होंगे तो खुशामदी लोग रागी उन्होंने थले बह के कीर्तन करते हैं। विचार करनी है गुरु की बाणी की बेअदबी है। संथा कराने लगिया कई लोग आप पणगे से बहते हैं तो संथा करने वाला पोथी लैके थले बैठा हूं। तो गुरु की बाणी वड्डी है पोथी वड्डी है कि संथा कराने वाला वड्डा है। संथा कराने लगिया अदब रखना पूरा। संथा कराने लगिया करन वाला जिहड़ा ना संथा वो सराहने वाल बैठ के पोथी पढ़े तो संथा जिहड़ा कराने वाला वो पैंद वाल बैठे। संथा कराने वाला वड्डा नहीं गुरु की बाणी वड्डी है। महापुरख नितनेम सुनिया करदे जदों नितनेम हर रोज सुनते आप नब्बे पत्रे तकरीबन हर रोज जवानी पाठ सुनिया करते सन। रोज शाम के मौके से रात को बारह में कई बार बज जाते सन। पर अपने पणगे नालों वो सिंह के बैठने वाला मेस दो गिठा उच्चा हुंदा। कई बार जो बराबर होना शक होना तो तीन तीन बारी मिलना उठ के कितने वेखियो साडे पणगे नालों ये मेज नीवा ना हुंदा होवे उच्चा करना और उहदे उपर रजाई विछाउणी। अपना आसन भावे बिना ही रजाई तो होवे जां कोला ना होवे पर जिस सिंह ने बाणी सुनाउणी है वह आसन बड़ा वधिया होवे। और जदों भी गुरु की बाणी की संथा करवानी है संथा करने वाला उची थान तो संथा कराने वाला नीवी थान। गुरु की बाणी का अदब यह गुरु के प्यारे आपां करना है। अठवें सरूप के सच्चे पातशाह महाराज साहब ने गुरु की बाणी का अदब आप कृपा करके रखवाया। नवें सरूप के आप जी ने वचन किए कि असं दसम सरूप के गुरता गद्दी श्री गुरु ग्रंथ साहब जी ने देनी है। दसम सरूप के आप जी ने मत्था ही श्री गुरु ग्रंथ साहब जी ने टेक के पंच परिक्रमा करके गुरता गद्दी सदा वास्ते चवर तख्त छत्र के मालिक श्री गुरु ग्रंथ साहब सच्चे पातशाह जी ने बनाया है। कई लोग कहते जी दसम पातशाह जी आत्मिक जोर श्री गुरु ग्रंथ साहब जी किवें ने दसम पातशाह की बाणी तो वे है नहीं। मैं बड़े अदम नाल उन्होंने बेनती करा उन्होंने इतिहास पढ़ना चाहिए। तो सतगुरु पंजवें पातशाह जी सब तो सारे सतगुरों तो वध बाणी है पर धन गुरु दसम पातशाह महाराज साहब जी ने खालसा जी सारी बाणी श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की अपनी रचना तो आप उचारी है। अपनी रचना तो जदों श्री आनंदपुर साहब के आप विराजमान हैं एक सिख पाठ कर रहे थे दखणी ओंकार का जबानी तड़के पंक्ति पढ़ी करते कि नित करता जाने कै जाने गुरसूरा की थाते पढ़ दिता के जाने गुरसूरा के ते कै का फर्क बड़ा भारी है। हजूर ने कहा सिंघा सोच के समझ के पढ़ गलत पढ़ना है। सिंह ने नहीं सुनिया दोबारा क्या नहीं सुनिया। हजूर ने भेजा भाई मरियागर सिंह कहिंदे इहदे दो चाटां ला चपेड़ा लाइया जाके सिख बाणी तो पढ़ी गया पर भरिया पीता दीवार विच आया तो चित बड़ा भारी काला पिया हुआ सी। महाराज ने पुछया सिंघा किवें घबराया जिहा बैठा है। महाराज तुहाडी बाणी ने तो जमदूतां ने कुट तो बचाउणा सी तां इत्थे ही कुट पैण लग गई। कारण की कहिंदे जी इउं मैं तड़के पढ़ रहा सी तुहाडे सिंघ ने मैनूं कुटिया ते सिंघ तुहाडा हजूरी है। महाराज कहणगे सिंघा तैनूं दो चपेड़ां वज्जियां तैनूं इन्ना दुख नहीं तूं साडे अंग ही भन्न तोड़ दित्ते साडे अंग दुख रहे तूं तां मरोड़ दित्ते भन्न तोड़ दित्ते। महाराज कदों कहिंदे पढ़ पंक्ति पंक्ति पढ़ी सिंह ने करते कि मित करता जाने के जाने गुरसूरा। महाराज कहणगे इत्थे तां कै जाने गुरसूरा पाठ तैनूं इहदे अर्थ दा पता कै नाम है जाण दा जां तां अकाल पुरख जाणदा जां गुरु सूरमे जाणदे हन। के दा अर्थ है की जाणदा गुरु सूरमा भाव नहीं जाणदा। जे गुरु सूरमे नहीं परमेश्वर की मर्यादा नूं जाणदा तां जाणेगा कौन। अनर्थ हो गया सिंघा इस वास्ते साडे अंग तां तोड़े ने सानू दर्द बहुत ही हो रही है गुरमुखा तेरिया चपेड़ा नाल। हैरान हो गया सिख बड़ा अदब विच आया। भाई बाबा दया सिंह जी ने उस मौके ते समय नूं संभालिया गल च पल्ला पा के बेनती की हजूर फिर अपनी बाणी दे सानू अर्थ सुनाओ पहला पता तो लग जाए सानू अर्थां दा पता ही नहीं कि कायदा इन्ना फर्क है दिन रात का। हजूर कह लगे असि जंग युद्ध करके परिवार वार के जुलमराज दी जड़ां पट के वेले होके सुनावांगे। दमदमे साहब दे विच जाके फिर यह अर्थ सुनाए सच्चे पातशाह जी ने। यह जिहड़ी टकसाल खालसा जी तुसीं दर्शन कर रहे हो ते दसम पातशाह ने आप ही अर्थ पढ़ाए ते आप ही टकसाल चलाई। उस मौके ते हजूर नूं बेनती की महाराज हुण वेल है तुरक कोई चढ़ के नहीं आ रहा फतेह हो चुकी है तुरक हार चुके ने आप कृपा करो वेल है। पंजी सिंह धीरमल दे पास भेजे श्री गुरु ग्रंथ साहब दा सरूप करतारपुर साहब वाला लियाउण लई। उह अगों वेर गया कहण लगा वड्डियां ने चीज मैथों क्यों खोह देणे जदों आप गुरता गद्दी दे मालक ने उही सरूप ने ते आप रच क्यों नहीं लैंदे। हजूर दे पास सिंह है कहिंदे भाई चंगा होया
हजूर ने अपने कंठों खालसा जी नौ महीने नौ दिनों के एक ओंकार तो लैके 18-10-20 तक अपनी रसना तो आप बाणी उचारी ते भाई मरी सिंह नूं लखारी लाया अमृत वेले बाणी उचारदे रहे ते शाम नूं एक कथा करदे रहे 48 सिंह अर्थां नाल पड़े 46 विदेह मुक्त होए बाबा दीप सिंह ते भाई मरी सिंह दे सिरां दे उपर हथ रखे महाराज ने ये कहण लगे महाराज जी सिरां विच फर्क ना पवे महाराज कहणगे भाई दीप सिंह भावे तेरा सिर तली नाल अलहदा हो सिर धड़ नाल अलहदा होवे फिर भी तेरे आनंद विच फर्क नहीं पैण देंगे वारसी ताम बाबा दीप सिंह ने अपने तली ते सिर रख करके खंडा खड़काया भाई मनी सिंह दे बेनती कम तो क्या हजूर ने सिंघा तेरे इस आनंद विच तां वी नहीं फर्क पैण देंगे भावे तेरा अंग अंग क्यों ना कटिया जाए ते वारसी भाई मनी सिंह तां अंग अंग कट्टण तो भी फर्क नहीं किसी प्रकार का पिया सो ग्रीब हुक्म किया चो जी प्रीतम छेवें पातशाह जी ने कोई एक गुरु का सिख होवे जिहड़ा गुरु की बाणी का जपजी साहब का एक शुद्ध पाठ सानू सुनावे एक जपजी साहब का शुद्ध पाठ तीसरी बारी बचन करन तो भावे सारे सिख नितनेमी सन पांच पांच ग्रंथी जवानी याद सी पुरातन गुरु के सिखां च बड़े वादे सन आम कहावत सी के पैसा गंठ ते बाणी कंठ बाणी ओ जिहड़ी जवानी कंठ है पैसा ओ जिहड़ा पल्ले है जिहड़ा किसे दे पास उधारा लैणा खबरे मिले के ना मिले जिहने हनेरा हो जावे तां पोथी पास नहीं तां नितनेम तो रह गया गुरु का सिख अज कुछ करवाज पै रहा है कि पोथी तो बिना असीं कीर्तन नहीं कर सकदे पोथी तो बिना असीं पाठ नहीं कर सकते सो इउं नहीं चाहीदा घट तो घट साडे पंज बाणियां रह रास कीर्तन सोहला घट तो घट अत्यंत घट तो घट इनियां बाणियां तो जरूर आसा रिवार समेत शक्या दे इनी तो जरूर जवानी कंठ होनी चाहिए है ना जदों मर्जी चाहिए तुरे जांदे आ पढ़ लईए बैठे पढ़ लईए हनेरे सवेरे पढ़ लईए हर मौके से बाणी कंठ करन दा सुभा अज संगत विचों घट रहा है यह साडे वास्ते घाटे वाली गल है पुरातन गुरु के सिखां दे पास एनिया पोथियां ते एने गुटके नहीं सन हुंदे सब जबानी कंठ करदे सन सो सच्चे पातशाह महाराज साहब दा हुक्म तीसरी वारी होण तों भाई गोपाले ने सो सोचिया कि हजूर दा बच्चे निष्फल ना जावे हथ जोड़ के खड़ा होया हजूर सच्चे पातशाह जदों पास जपजी साहब दा सुन लगे हन इतिहास पढ़ो अपने नालों उच्ची थां ते भाई गोपाले नूं बिठाया और जदों रसना तों कहा एक ओंकार सतनाम तां छेवें पातशाह ने अपना शीश चुका दिता ओ गुरु नानक साहब की बाणी में शीश चुकाया है गुरु की बाणी का अदब अपने गुरता गद्दी के मालक हुंदिआं सुनिआं छेवें पातशाह जी गुरु की बाणी का इन्ना अदब करते हैं सो भाई गोपाले ने उच्ची थान से बिठा के उसके पास जपजी साहब का पाठ सुनिआ इहदे बच्चे देईए की सिरों पाओ की देईए इहदी उम्र लंबी कर देईए चार युग लंबी उम्र ते फिर भी यह भाई गोपाला तां मर जाएगा इहनूं रिद्धियां सिद्धियां करामातां दे देईए फिर भी गल नहीं बननी स्वर्ग का राज भी छुटा गया है ब्रह्म लोक विच भी अंतर नहीं रहा जाना वैकुंठ विच भी की भेजना की देईए तिना लोगों च कोई चीज लभ नहीं रही जिहड़ा एक जपजी साहब का शुद्ध पाठ कर तो भाई गोपाले नूं अज दित्ती जा सके गरीब रवाज ने विचारिया कि गुरता गद्दी सब तो वड्डी है गुरता गद्दी इन्हां नूं बख्श दे पर जदों केवल एक पौड़ी रह गई हजूर अपना गोडा चक्कण लगे भाई गोपाले नूं संकल्प फुरिया कि पंज घोड़े सवा सवा लख की कीमत से आए एक हजूर ने रखिया तीन सिखां नूं दित्ते पंजवां तबेले विच मैनू देण मैं उहदे उपर चढ़ के तुरकां दा रास बड़ा करिया करा हजूर मुस्कुरा के गोडा थले टकाया जपजी साहब होया संपूर्ण हजूर ने बड़े वर बख्शे भाई गोपालिया घोड़े की लोड़ है चंगा लियाओ भाई सवा लख की कीमत का घोड़ा अकला घोड़ा नहीं उहदे उपर सवा लख की सुनहरी काठी पा के लियाओ फिर उहदे उपर धन की खुरजी भर के लियाओ मोहरां सोने दीआं भरियां होण ते एक साडा खास चोगा लियाओ असी सिरों पाओ भी नाल बख्शना लै भाई गोपालिया तेरी इच्छा है घोड़ा ते नाल साडी इच्छा आ नाल लै इहदे उपर सुनहरी काठी धन की खुरजी ते आ तैनूं सिरों पाओ देईए सिरों पाओ मिलण लगा खालसा जी पहर सिर पाओ सेवक जन मेले नानक प्रगट पहारे भाई गोपालिया तू एक जपजी साहब का शुद्ध पाठ सानू सुना के प्रसन्न किया गुरु के सिखा जमदूतां दे वस अंतरों नहीं पावेगा इत्थे ही बस नहीं हजूर ने कहा भाई गोपालिया तेरिया 21 कुलां सतखंड नूं जाणगियां इत्थे भी नहीं कहिंदे गुरसिखा जिस कुल विच पैदा होया ओह तेरी सारी कुल सतखंड नूं भेजी तू एक जपजी साहब का शुद्ध पाठ सानू सुनाया कि ते मामूली गल है यह बचन कह के अपनी छाती नाल भाई गोपाल नूं ला करके बख्शिश कर दित्ती है इन्ना अदब धन गुरु छेवें पातशाह महाराज साहब जी ने बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे सतवें सरूप दे विच हजूर सच्चे पातशाह आप राजे होए ने संगत पशौर दी दर्शनां नूं आई शब्द पढ़दे आए ने दुपहरा सी हजूर अपने सुखासन ते निवास कर रहे ने
संगतां ने विचार की, हजूर बराजिया ने बाणी उची ना पढ़ो। सर दूसरे कहने लगे, कदे सतगुरु जी भी सौंदे है, सतगुरु जागता है देओ, पढ़ी चलो खुश होंगे। नेड़े जाए पंक्तियां पढ़ रहे हैं बाणी दी उची धुन दे नाल, हजूर हड़बड़ा के उठे और छेती नाल उठन लगे, तो आप जी के गोडे के उपर चोट आप जी के पढ़ने भी लगी। संगता हैरान हुई, हजूर तुहाडी उचारी हुई बाणी ते फिर इन्नी जल्दी उठे? कहने लगे, भाई सतगुरु जी की बाणी तुरकी बाणी, अकाल पुरख की बाणी का अदब जे असी नहीं करांगे तो होर कौन करेगा। और बचन किते, गुरबाणी जिन भय न सारा, जानो सो न सिख हमारा। इना अदब सतगुरु हर राज साहब सच्चे पातशाह जी ने आप रखिया। तो खालसा जी, गुरु की बाणी का अदब करना बड़ा जरूरी है। तो कई मनमुखा साधा ने बारे सुन में चाहिए है, तो आप तो पढ़ने से बैठे होंगे तो खुशामदी लोग रागी उन्होंने थले बह के कीर्तन करते हैं। विचार करनी है गुरु की बाणी की बेअदबी है। संथा कराने लगियां कई लोग, आप पढ़ने से बहते हैं तो संथा करने वाला कोठी लैके थले बैठा हूं। तो गुरु की बाणी वड्डी है, कोठी वड्डी है कि संथा कराने वाला वड्डा है? संथा कराने लगियां अदब रखना है पूरा। संथा कराने लगियां करने वाला जिहड़ा ना संथा, वो सराहाने वाल बैठ के कोठी पढ़े, तो संथा जिहड़ा कराने वाला वो पैंद वाल बैठे। संथा कराने वाला वड्डा नहीं, गुरु की बाणी वड्डी है। महापुरख नितनेम सुनिया करते, जब नितनेम हर रोज सुनते, आप नब्बे पत्रे तकरीबन हर रोज जबानी पाठ सुनिया करते सन, रोज शाम के मौके से रात को बारह में कई बार बज जाते सन। पर अपने पणगे नालों वह सिंह के बैठने वाला मेस दो गिठा उच्चा होंगे, कई बार जो बराबर होना शक उन्हों का तीन तीन बारी मिलना उठ उठ के कितने वेखियो, साडे पणगे नालों यह मेज नीवा ना होंगे, हो उच्चा करना और उहदे उपर रजाई विछाउणी। अपना आसन भावे बिना ही रजाई तो होवे जां पोला ना होवे, पर जिस सिंह ने बाणी सुनाउणी है वह आसन बड़ा वधिया होवे। और जदों भी गुरु की बाणी दी संथा कराउणी है, संथा करन वाला उची थां ते संथा कराउण वाला नीवी थां। गुरु की बाणी दा अदब ए गुरु के प्यारे आपां करना है। अठवें सरूप दे विच सच्चे पातशाह महाराज साहिब ने गुरु की बाणी दा अदब आप कृपा करके रखवाया। नवे सरूप के आप जी ने वचन किए कि असी दसम सरूप के गुरता गद्दी श्री गुरु ग्रंथ साहब जी ने देनी है। दसम सरूप के आप जी ने मत्था श्री गुरु ग्रंथ साहब जी ने टेक के पंच परिक्रमा करके गुरता गद्दी सदा वास्ते चवर तख्त छत्र के मालिक श्री गुरु ग्रंथ साहब सच्चे पातशाह जी ने बनाया है। कई लोग कहते जी दसम पातशाह जी आत्मिक जोर श्री गुरु ग्रंथ साहब जी किवें ने, दसम पातशाह की बाणी तो विच है नहीं। मैं बड़े अदम नाल उन्होंने बेनती करा, उन्होंने इतिहास पढ़ना चाहिए। तो सतगुरु पंजवें पातशाह जी सब तो सारे सतगुरों तो वध बाणी है, पर धन गुरु दसम पातशाह महाराज साहब जी ने खालसा जी सारी बाणी श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की अपनी रचना तो आप उचारी, अपनी रचना तो। जदों श्री आनंदपुर साहब के आप विराजमान हैं, एक सिख पाठ कर रहे सी दखणी ओंकार का जबानी तड़के पंक्ति पढ़ी करते कि नित करता जाने कै जाने गुरसूरा की थां ते पढ़ दिता के जाने गुरसूरा। के ते कै दा फर्क बड़ा भारी है। हजूर ने कहा सिंघा सोच के समझ के पढ़, गलत पढ़ना है। सिंह ने नहीं सुनिया, दोबारा क्या नहीं सुनिया। हजूर ने भेजा भाई मर्यादर सिंह नूं, कहिंदे इहदे दो चाकां ला, चपेड़ा लाइया जाके सिख बाणी तां पढ़ी गया पर भरिया पीता, दीवार विच आया तो चित बड़ा भारी काला पिया हुआ सी। महाराज ने पुछिया सिंघा किवें घबराया जिहा बैठा है? महाराज तुहाडी बाणी ने तां जमदूतां नूं कुट तों बचाउणा सी, तां इत्थे ही कुट पैण लग गई। कारण की? कहिंदे जी आयो मैं तड़के पढ़ रहा सी, तुहाडे सिंघ ने मैनूं कुटिया ते सिंघ तुहाडा हजूरी है। महाराज कहणगे सिंघा तैनूं दो चपेड़ां वज्जियां, तैनूं इन्ना दुख नहीं, तूं साडे अंग ही भन्न तोड़ दिते, साडे अंग दुख रहे तूं तां मरोड़ दिते भन्न तोड़ दिते। महाराज कदों? कहिंदे पढ़ पंक्ति, पंक्ति पढ़ी सिंह ने, करते की नित करता जाने के जाने गुरसूरा। महाराज कहणगे इत्थे तां कै जाने गुरसूरा पाठ, तैनूं इहदे अर्थ दा पता? कै नाम है जाणदा, जां तां अकाल पुरख जानदा जां गुरु सूरमे जानदे हन। के दा अर्थ है की जानदा गुरु सूरमा, भाव नहीं जानदा। जे गुरु सूरमा ही नहीं परमेश्वर की मर्यादा नूं जानदा तां जानेगा कौन? अनर्थ हो गया सिंघा, इस वास्ते साडे अंग तां तोड़े ने, सानू दर्द बहुत ही हो रही है गुरमुखा तेरियां चपेड़ां नाल। हैरान हो गया सिख बड़ा अदब विच आया। भाई बाबा दया सिंह जी ने उस मौके ते समय नूं संभालिया, गल च पल्ला पा के बेनती की, हजूर फिर अपनी बाणी दे सानू अर्थ सुनाओ, पहला पता तो लग जाए, सानू अर्थों का पता ही नहीं, के कैदा इन्ना फर्क है दिन रात का। हजूर कहने लगे असी जंग युद्ध करके परिवार वार के जुलम रात की जड़ा पट के वेले होके सुनावांगे। दमदमे साहब दे विच जाके फिर ये अर्थ सुनाए सच्चे पातशाह जी ने। यह जी टकसाल खालसा जी तुसी दर्शन कर रहे हो,
दसम पातशाह ने आप ही अर्थ पढ़ाए ते आप ही टकसाल चलाई। उस मौके ते हजूर नूं बेनती की महाराज हुण वेल है, तुरक कोई चढ़ के नहीं आ रहा, फतेह हो चुकी है, तुरक हार चुके ने, आप कृपा करो वेल है। पंजी सिंह धीरमल दे पास भेजे, श्री गुरु ग्रंथ साहब दा स्वरूप करतारपुर साहब वाला लियाऊंगे। वह अगों वेर गया, कहन लगा वड्डियां नी चीज मैथों क्यों खोहदे ने, जदों आप गुरता गद्दी दे मालक ने उही स्वरूप ने ते आप रच क्यों नहीं लैंदे। हजूर दे पास सिंह है कहिंदे भाई चंगा होया, हजूर ने अपने कंठों खालसा जी नौ महीने नौ दिनों एक ओंकार तो लैके 18-10-20 तक अपनी रसना तो आप बाणी उचारी, भाई मनि सिंह लखारी लाया, अमृत वेले बाणी उचारदे रहे ते शाम नूं एक कथा करदे रहे। 48 सिंह अर्थां नाल पड़े, 46 विदे मुक्त होए। बाबा दीप सिंह ते भाई मनि सिंह दे हथ सिरां दे उपर हथ रखे महाराज ने, ये कह लगे महाराज ये सदन च फर्क ना पवे। महाराज कह लगे भाई दीप सिंह भावे तेरा सिर तली नाल अलहदा हो, सिर धड़ नाल अलहदा हो गए, फिर भी तेरे आनंद च फर्क नहीं पैण देंगे। ते वारसी तां बाबा दीप सिंह ने अपनी तली ते सिर रख करके खंडा खड़काया। भाई मनी सिंह दे बेनती कम तो क्या हजूर ने सिंघा तेरे इस आनंद विच तां भी नहीं फर्क पैण देंगे, भावे तेरा अंग अंग क्यों ना कटिया जाए। ते वारसी भाई मनी सिंह तां अंग अंग कट्टण तो भी फर्क नहीं किसी प्रकार का पिया।